बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम फैसल में बी ब्लॉक में एक अपनी कंस्ट्रक्शन साइट पर मौजूद हैं। ये देख रहे हैं सामने आप, पाइल्स का काम हो रहा है। चूँकि इस प्लाट में फिलिंग थी तो यहाँ पर हम 30 फुट की पाइल्स डाल रहे हैं, जिसमें नीचे बेड का जो प्रिपरेशन है, जिसमें लीन का काम मुकम्मल हो चुका है। तो इसमें अब नीचे 30 फुट पाइल्स डालने का मकसद कि जो घर की बेस है, फाउंडेशन है, उसको मजबूत किया जाए, जिससे घर में मुस्तकबिल में दरारें ना आए या घर बैठे नहीं। यानी कि हमारा करने का और दिखाने का मकसद ये है कि आपको हम बता सकें, जब हम कंस्ट्रक्शन करते हैं तो जो उसकी पाइल्स हैं नीचे बेस में, उसमें जो स्टील इस्तेमाल होता है वो किस गेज का होता है। ये आपके सामने देख रहे हैं, ये 5 सूत्र का सरिया है जो कि हम पाइलिंग में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसमें टोटल 18 पाइलें, जो कि प्रॉपर लेआउट के बाद जो कि आर्किटेक्ट ने रेफ़र किया है कि यहाँ पर आपने 18 पाइल्स डाली हैं। नीचे प्रॉपर हुई पड़ी है, आपके जो बोर हैं वो मुकम्मल हुए पड़े हैं और पाइल्स बनी पड़ी हैं और बाकी पाइल्स यहाँ पर बन रही हैं। तो उसके बाद ये पाइल्स डालकर प्रॉपर ज़मीन में, जो सॉलिड ज़मीन है नीचे 30 फुट बाद, यहाँ पर 20 फुट फिलिंग है, तो 30 फुट की पाइल्स डाल रहे हैं ताकि जो सॉलिड लैंड है नीचे, वहाँ तक पाइल्स जाएँ और घर मजबूत हो, घर की जो फाउंडेशन है वो मजबूत हो। तो हम थोड़ा इसकी बेस की तरफ जाते हैं। जो कि पायल का डायमीटर है पूरा 12 इंच का डायमीटर है। ये 12 इंच की कॉइल्स हम डाल रहे हैं। ये आपके सामने आप देखें, कैमरे में आपको ये नज़र आ रही हैं। ये प्रॉपर कॉइल्स हैं जो कि नीचे 30 फुट जाएंगी, जिससे पूरी फाउंडेशन में पिलर्स बनेंगे, जिससे फाउंडेशन मजबूत होगी और जो घर है ये हमेशा के लिए घर मजबूत रहेगा। यानी कि आपके, क्योंकि इस्लामाबाद में सैलाब के भी खतरात रहते हैं, बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं, तो इस वजह से यहाँ पर घर बैठने का डर होता है। जब ये इसका हो जाता है, आपका पाइल्स का नीचे मुकम्मल इसका जाल, ऊपर इसके प्लांथ बीम बन जाएगा, राफ्ट हो जाएगी, तो उसके बाद आप देखेंगे कि घर की जो बैठने की या घर के दरारें आने की होती है वो बिल्कुल 0% हो जाती है और घर मजबूत हो जाता है। यानी कि अगर आपका प्लाट फिलिंग वाला हो तो उसमें आप ये ट्रीटमेंट कर कर अपने घर को मजबूत बना सकते हैं। तो अगर आप भी फैसल हिल्स की आइडियल लोकेशन पर घर बुक करवाना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर रब्ता करें। हम आपको कंस्ट्रक्शन सर्विस के साथ साथ बाकी हर किस्म की सर्विस देंगे। और आप भी इसी तरह के मजबूत पायदार काम करवाना चाहते हैं तो हमारे नंबर पर रब्ता करें। फैसल हिल्स में प्लाट ख़रीदने के लिए, अपार्टमेंट या दुकान ख़रीदने के लिए भी आप हमारे नंबर पर रब्ता करें। हमारे 2 कमर्शियल प्रोजेक्ट्स हैं, स्काईलाइट 109 और स्काईलाइट 63, और ये एक बेस्ट प्रोजेक्ट्स हैं फैसल हिल्स में। कमर्शियल में इन्वेस्टमेंट के लिहाज से दोनों कॉर्नर प्लाट हैं, तो कमर्शियल में आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो हमारे लिए नंबर पर रब्ता करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।